even get to cross. हेलो गाइस, यू वाचिंग BSA भदौरिया स्टंट अकेडमी। सो गाइस, जैसा कि आप देख सकते हैं थंबनेल में, ये है बाइक में एक्स्ट्रा टायर फॉर एक्स्ट्रा बैलेंसिंग। अभी हमने बस इसको ट्राई नहीं किया, फर्स्ट टाइम इसको ट्राई करने वाले हैं। तो देखते हैं गाइस क्या होता है, व्हीली होती है या नहीं। हम बाइक को चकाएंगे, आगे से उठाएंगे, इसको व्हीली करेंगे और चेक करेंगे गाइस इसका बैलेंस और ये कितना मजबूत है और इससे क्या बेनिफिट है। ठीक है गाइस, तो देखना वीडियो लास्ट तक, वीडियो बहुत अच्छा होने वाला है। और जो बंदे सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, जाके रेड बटन दिख रहा होगा नीचे, उस पर जाके क्लिक कर देना, प्रेस करना। ठीक है, सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन के बटन को जरूर प्रेस कर देना। ठीक है गाइस, सो चलो स्टार्ट करते हैं। आप देख सकते हैं अब ये करेंगे, इस पे स्टंट्स ट्राई करेंगे हम लोग गाइस। ये है हमारा एक्स्ट्रा टायर व्हीली सपोर्टर। ठीक है गाइस, तो चेक करते हैं इसको, देखते हैं वीडियो कैसा होता है और इस पे ये कितना इसको बैलेंस करता है बाइक को। अभी ये चला के देखेंगे। आशीष रेडी? आर यू रेडी? यस, कम ऑन, लेट्स स्टार्ट। ओह सो गाइस, ये चल रही है हमारी बाइक, 3 टायर वाली बाइक। बाइक को मास्क, ठीक है गाइस, कोरोना है, 2 गज दूरी, मास्क जरूरी। हाय, गाइस आपने देखा, हमने इसको काफ़ी हार्ड यूज़ किया, इस पर स्टंट्स भी किए। ये देखो मूवी वाले, ये यहाँ से यहाँ तक देखा, ये आपको दिखाता हूँ। सो गाइस, हमारी वेबसाइट है बाइकर्स हब, BIKERZ। आपको लिंक मिल जाएगी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप जाना, आपको लिंक मिलेगी, आप सिंपली उस पर क्लिक करना, वो पेज खुल जाएगा। ठीक है, आपको सारा जो भी सामान चाहिए, आपको हेलमेट्स, राइडिंग गियर्स, एग्जॉस्ट एंड सब कुछ आपको वहाँ पे मिलेगा। एसेसरीज भी मिलेगी, LED लाइट्स भी मिलेगी, वो भी सबसे कम प्राइस में। गाइस, इससे कम प्राइस में अगर आपको कहीं मिलता है तो आप डिफरेंस के पैसे आपको रिटर्न कर दिए जाएंगे। ठीक है गाइस, जितने भी लोग सामान सेल करते हैं ऑनलाइन, जो भी वेबसाइट है, मैं नाम तो नहीं लूँगा, पर गाइस उन सब से बहुत ही सस्ता आपको सारा सामान मिलेगा। ओके, मिनिमम प्राइस में, और कैश ऑन डिलीवरी भी अवेलेबल है हमारे यहाँ पे। कैश ऑन डिलीवरी, व्हीली मशीन, स्पॉकेट्स, everything you want for stunt riding. Okay, COD is available here, so just order here, bikershub.com. and thank you so much for watching with this video. Bye bye, see you and ride safe.